असलमस क्या हाल है आपका जी एक और टॉपिक मैंने सोचा कि आपको ज़रा अपडेट दे दूँ गाइड भी कर दूँ जो कि बड़ा अहम है अक्सर लोगों को फेस करना पड़ता है सफ़र पे जाते वक्त हवा भराने का इशू अमूमा देखा गया है कि लोग बाहर से हवा भराते हैं और ये भी कंप्लेन की जाती है कि अन ईवन एयर प्रेशर भरा जाता है अक्सर ही अन प्रोफेशनल स्टाफ होता है पढ़ा लिखा नहीं होता अनट्रेंड होता है बच कोई बच्चा भर देता है तो कभी हवा ऊपर कभी नीचे कभी निकल जाती है कुछ ना कुछ इश्यूज आ जाते हैं उसका बेहतरीन हल है दो हज़ार अठारह से मैं इस चीज़ को तो फॉलो कर रहा हूँ अपनी सारी गाड़ियों पे जब से सफ़र करना शुरू किया कि मैंने अपना खुद का डबल सिलेंडर एक कम पैसे रखा हुआ है मैक्सीमस का देख सकते हैं आप मैक्मस ये मैंने सैगर मोटर्स डॉट पी के से ख़रीदा था उस पैंतीस सौ रुपये का ही सहायता साथ मैंने इसके ये होल्डर लगाया हुआ है तो ये भी मैं आपको बताता हूँ तो क्यों और ये लंबी तार सोलर की तार है तो तो नहीं मेरा अंदाज़ है कि दस से बारह फुट लंबी है और इसके एक एंड पे ये शू है ये मेल है और फीमेल शू है ये इसमें लग जाता है अब देखा जाएगा अक्सर लोगों के पास अगर एक कंप्रेसर होगा तो वो कहेंगे यार ये तो इस तरह का नहीं होता सेटअप तो ये मैंने खुद बनवाया है ये बनवाया इसलिए मैं इसको डायरेक्ट बैटरी से चलाता हूँ ये जो वायर का एंड है ये बैटरी में जाके डायरेक्ट लगता है बैटरी में डायरेक्ट क्यों लगता है और क्यों मैं बैटरी से चलाता हूँ जो ये वाला इसका पार्ट है यहाँ पर लगा आता था लाइटर वाला सॉकेट वो जो है शुरू में मैं वो यूज़ करता था वो उससे लाइटर उड़ जाता था उसका फ्यूज़ उड़ जाता था वो बड़ा परेशान करता है क्योंकि काफ़ी पावर लेता है गर्म कर देता है अक्सर मैं दो तीन बार हुआ कि वो उसके बाद मैंने ये सेटअप किया और अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल अच्छा चल रहा है डायरेक्ट बैटरी पर लगाता हूँ और अपना काम कर लेता हूँ तो मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं किस तरह हवा खुद घर में भरता हूँ अच्छा जी अब हवा तो आप भर लेंगे और इसके अंदर भी खुद का भी गेज है ये गेज है लेकिन इससे तो एकूरेट पता नहीं चला क्योंकि एनालॉग है और मैं थोड़ा सा ऐसा बंदा हूँ जिसको खारिश होती है कि एक्यूरेट चीज़ हो पॉइंट टू पॉइंट बिल्कुल कोई चीज़ ऊपर नीचे ना उसके लिए मैंने एक हर रखा हुआ है एनोलॉग भी मेरे पास गेज है अलग से भी लेकिन मैंने इसका एक डिजिटल भी रखा हुआ वो ये है स्लाइम वालों का है थोड़ा सा राब से यूज़ हो चुका है अब तक पाँच सात सात सालों से यूज़ कर रहा हूँ मैं तो इसकी ये हालत हो गई है इसके अंदर गेज ये जो मेजर्स हैं वो मैं आपको दिखा रहा पी एस आई बार के पी है पी एस आई अमूमन हवा जो भरते है वो पी एस आई में भरी जाती है अब मैं आपको ये भी दिखाऊँ कि मैं हवा किस लेवल तक बढ़ता हूँ मैं बढ़ता हूँ छत्तीस पी सी आई पी एस आई के छत्तीस पी एस आई वजह क्यों हूँ मैं क्या वो भी मैं आपको बताता हूँ गायंगना के लिए अच्छा आप जब एयर शॉप पे जाते हैं तो आप क्या सुनने में आता है आप क्या बोलते हैं अक्सर देखा गया होगा आप देखते भी होंगे आप शायद ख़ुद भी ये प्रैक्टिस करते होंगे कि तीस भर दो अच्छा टायर वाले के पास अलार्म में बैलेंसिंग करवाने और उनसे पूछेंगे यार मैं कितनी हवा भरूँ कहेंगे वो तीस तीस ऐसा फिगर है लोग कहते हैं बस तीस आपका जो, जो आप अपना ड्राइवर साइड जब आप खोलेंगे तो आपको बंद करके फिर खोल कर दिखाता हूँ यहाँ पे बहुत ही एक टैग लगा हुआ है बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है आपके टायर साइज और हवा के प्रेशर के हवाले से बड़ी अहम मालूमात लगी हुई बहुत एक अहम टैग है जिसको हम नहीं पढ़ते अक्सर लोग नहीं पढ़ते मैं इस चीज़ को बड़ा फॉलो करता हूँ मैं आपको दिखाता हूँ ये डोर ये दरवाजे में कहाँ लगा होता है, है ये टैग ये कंप्ली फिटेड होता है ये मुश्किल है कि उतरे मेरा थोड़ा सा उतरने लग गया लाइट कंपनी मैं इस पर ये ले आया टॉर्च भी इस पर आप देख सकते हैं वन फाइव 80 आर तेरह मतलब एक सौ पैंतालीस अस्सी आर तेरह और आप इसमें बात देख सकते हैं कि हवा का प्रेशर तीर बना हुआ है फ्रंट में रेयर में तीर बना हुआ है वो दिखा रहा टू फिफ्टी टू पॉइंट फाइव और छत्तीस ब्रैकेट में टू पॉइंट फाइव नीचे छत्तीस अब ये क्या है ये बड़ी अहम इंफॉर्मेशन है एक सौ पैंतालीस अस्सी आठ तेरह ये स्टैंडर्ड साइज़ टायर है जो मैगन आप रिकमेंड करते हैं सुजुकी वाले वो मैंने ये ही अपग्रेड किए पिछले हटा के ये वाले साइज लगवाया अच्छा अब आप ऊपर वाले टेबल में देखें कॉलम में देखें के पी है। बार किलोग्राम और नीचे पी एस आई ठीक है इसका मतलब है टू फिफ्टी के पी ए और पैकेट में टू पॉइंट फाइव बार के जी और जो भी इसकी मेजरमेंट्स के यूनिट्स यूज हुए हैं नीचे पी एस आई इसका मतलब पी एस आई छत्तीस फ्रंट में भी लेफ्ट रेयर में भी तो ये इस कार्ड को आप लॉजिक फॉलो करें ख़ास पर जब आप टायर तो साइज यूज़ करें तो आपने इस इंजॉर्मेश को कभी नहीं भूलना आपने ये नहीं कहना कि छोटे छत्तीस डाल दो या वो बोले कि भाई तीस डलेगी नहीं इसमें छत्तीस लेकर आप छत्तीस ही डलेगी सर्दी हो गर्मी हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता फ़र्क इसमें नहीं पड़ता कि मेरा टायर साइज़ सेम है और मैं अब तो छत्तीस ही बोलूँगा <coughs> मैं आपको टायर साइज दिखा दूँ अपना <coughs> एक सौ 13 ये अब इसमें जाएगी छत्तीस ये न टायर है मैंने अभी तक दो बार इसमें हवा भर चुका हूँ तो हमने सफ़र पे जाना है कल काफ़ी लॉन्ग चार सौ साढ़े चार सौ किलोमीटर तो मैं चेक कर रहा हूँ कि हवा कितनी है इसमें मौजूद ये मैं आपको तरीका बताता हूँ मैं किस तरह हवा चेक करता हूँ घर पे अच्छा जी फैंसी मोजर कैप लगाया है मैंने तो उसकी इग्नोर कर मुझे शौक है मैं उसका अपना नहीं लगाता काले का लग लगा। मुझे इन चीज़ों का शौक है काफ़ी अच्छा जी अब मैं नोजल रिमूव कर ली और अब पी एस आई यूनिट को सिलेक्ट करके अपने हवा चेक कर रहा हूँ उसे देख सकते हैं जीरो जीरो ओके पीएसआई एस आई छत्तीस अशारिया पाँच एक्यूरेट अगर हवा आपने अगर मैं हवा भरता अब तो क्योंकि नेट आ रही है हवा लूज़ नहीं करते हवा का तशरी इतना लूज़ नहीं होगा तो मैं वो आपको भी तरीका बता देता तो मैं किस तरह हवा को भरूँगा पूरा तरीका बता देता हूँ अच्छा जी पहले तो मैं बोनट खोलूँगा बोनट खुल चुका है बोनट जी देख सकते हैं खुल चुका है इसका एंड जो है बैटरी में लगेगा तार का वो मैं पकड़ा अच्छा मांगा के साथ मुझे नहीं पता है कौन सा प्लस में जाएगा कौन सा नेगेटिव में जाएगा क्योंकि मैंने मुझे ये बड़ा मुश्किल लगता है काम तो मैंने उसकी निशानी रखी <coughs> तो ये तार जो है ये वाली ये नीले कलर की और ये साइन है पॉजिटिव तो इसमें आप देख सकते हैं जो मेरे पास तार है जो मैं एयर कंप्रेसर का यूज़ करता हूँ एक नीली है और एक हरी है ब्लू और ग्रीन तो ब्लू ब्लू में जाएगी ओके जी ये ब्लू ब्लू में लगी और ये ग्रीन वाली यहीं कहीं लाइट जाएगी में यूज़ नहीं करता वो अक्सर लूज़ हो जाते हैं तो मैं बस से जुगाड़ रहा था तार की लंबी है तो वो बैटरी से इतना खिंचती नहीं अच्छा दूसरा एंड जो है मेल शू का वो यहाँ लगेगा फीमेल मेल फीमेल अब आपने ये भी देखना है कि स्टार्ट ज़ीरो मतलब तो ऑफ तो है तो अगर स्टार्ट हुए तो एकदम झटका पड़ेगा जो आप तार लगा रहे होंगे ये जी आपकी तार लग गई है अब आपने इसको उठाना है इसको पास ला के रिट्रैक्टेबल ये इसमें लगी हुई है पाइप जो कि हवा भरता है मैं इसको पकडूंगा इसको आप जितना चाहे लंबा कर लें अच्छी खासी लंबी हो जाती है और इसमें लगाऊंगा आपने इसको लगाने से पहले ऐसे लगाना और ये सीधा ऐसे अंदर पुश करना अगर आप बगैर पुश के लगाएंगे तो हवा जो अंदर मौजूद है वो बाहर बारह आई और उसके बाद मैंने थोड़ा सा चेक किया कि कितने हैं छत्तीस के करीब ई पी है इसमें इस हवा मौजूद है और यहाँ से बटन ऑन कर देना बस ये आपने इंश्योर करना है कि अच्छा तरीके से टाइट हो और हवा ना निकल हो अगर हवा निकाल दी हो तो प्रेशर उतना नहीं जाएगा बैग ज़्यादा आएगा और हवा सही भर नहीं पाएगी तो हवा भरने के बजाय डिफ्लेट हो जाएगा टायर इन्फ्लेट होने से क्योंकि ये ये हमारे टायर में पहले से हवा एक्यूरेट है छत्तीस पाँच है तो हम इसमें नहीं भर रहे अच्छा टायर में समझने के हवा भर गई है उसी तरह दबा के उल्टे हाथ से सीधे हाथ से नोजर ही

तो जी ये था टोटल धमाका हवा भरने का हवा को इसलिए मैं घर में सात आठ सालों से भरता हूँ कि मोटर पे मुझे बड़ा गंदा एक्सपीरियंस हुआ था पहली बार मैं लाहौर जा रहा था मेरे बस मैदान गाड़ी थी दो हज़ार अठारह जनवरी में उन्होंने वही ज़्यादातर लोगों से जो मसला दरपेश आता है टायर वाला कहता है आपका टायर कमज़ोर है आपका पंचर है तो ये है तो वो है टायर तो मेरा पंचर था मैंने भी पहला सफ़र था मेरा तो मैंने कहा कि चलो मोटर पे पे टायर का पंचर हो गया मुझे पता नहीं था कि मैं किस और डील में घुस जाऊँगा <coughs> उसके बाद फिर मेरे टायर फट जाएगा फ़ौत हो जाएंगे मर जाएंगे घर समेत गाड़ियों की पिक्चर दिखा रहे हैं वीडियोस दिखा रहे हैं कि ये हो गया था लोगों को वो हो गया था उन्होंने पीछे एक्सीडेंट हो गए थे टायर में हवा से ही नहीं भरी थी तो उसे पंचर लगा के चले गए तो वो ये हो गया आपने आया टायर लगवाया सस्ता ज़माना था टायर इतने महंगे नहीं थे लेकिन दस बारह हज़ार रुपये मांग रहे थे दो दो होते थे तो मैंने नहीं भरवाया पंचर लगा के मैं निकल गया और लगा शुक्र है बड़ा अच्छा सफर वापस भी आए उसके बाद टायर बदलवाए नहीं डलवाए पुराने यूज़ करा था न डलवाए सारे <coughs> उसके बाद से ये सीख सीखी मैंने कि भाई हवा अपनी अपनी तो मैं बिलीव नहीं करता लोगों पे कोशिश करता हूँ कि खुद से ज़्यादा से ज़्यादा काम करो <coughs> हवा वाला तो ऐसी चीज़ है कि आपको गाड़ी में बैठते वो पता होगा आपके टायरों में कितनी हवा अगर टी पी एम एस सेंसर नहीं लगा हुआ आपकी गाड़ी में उस पर नहीं है तो फिर आपको गेस जिस की मदद से आपको मालूम होना चाहिए कि आपके टायर में हवा कितनी है इसको आप इग्नोर बिल्कुल ना करें तो ये वजह है कि मैं ये चीज़ें खुद करता हूँ तो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो एंड में वही बात लाइक सब्सक्राइब शेयर प्लीज़ इग्नोर नहीं करेगा देखा हर चीज़ करेगा इग्नोर नहीं तो बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज़